We need to write two half reaction, oxidation half reaction and reduction half reaction. The atoms, molecules undergoing reduction change, we need to write in reduction half. Atom elements undergoing oxidation change, so oxidation half mein likh diya. Now balance all the atoms excluding oxygen and hydrogen. Oxygen hydrogen ko chhod kar sare atom balance kar diye humne. Now calculate total change in oxidation state, plus 3 se plus 4, change is 1, 2 carbon atom. Plus 7 se plus 2, change is 5, 1 Mn atom. Is that okay till now? Sakshi, clear hai yahan tak? Now multiply by a suitable factor to make them equal. The total change in oxidation state. 2 5s are 10, 5 2s are 10. Unko equal kiya and at the end add these two reactions together. 5C2O4 to minus, 2MnO4 minus, giving 10CO2 plus 2Mn2 plus. Unko saath mein add kar diya. Now balance oxygen and then hydrogen. 5 4 plus 20 oxygen plus 8 28 oxygen. यहाँ पे सिर्फ 20 oxygen दिख रहे हैं. 8 H2O add कर दो. Oxygen balance. अब hydrogen को check कर लेते हैं. 0 hydrogen, 16 hydrogen. तो 16 H plus add कर दो यहाँ पर. Hydrogen balance हो गया. Clear? और ये reaction balance हो गया है. Just cross check for the charge. Total charge on the reactant side. Minus 10, minus 2, minus 12, plus 16, plus 4 charge आ रहा है reactant side में net, product side में 2 into 2 plus 4. मतलब हमने एक cross check कर लिया है, plus 4 है, मतलब ये charge के according तो कुछ गलती नहीं, हो सकता है अभी भी गलत हो, मतलब किसी और reason से, पर charge balance पे cross check हो जाता है, क्या? क्या इतना clear है? Yes, sir. Exercise on mein kis section tak doubt discuss ho chuke hain? Sir, last 2 weeks se ठीक है चलो एक्सरसाइज वन तुम्हें सेक्शन मेंशन करना है क्वेश्चन नंबर जहां से भी तुम्हारे डाउट हैं या एक काम करते हैं सेक्शन वाइज चलते हैं थोड़ा सा इजी होगा वो बेटर होगा सेक्शन के हम लास्ट से स्टार्ट करते हैं एनी डाउट फ्रॉम सेक्शन के यू कैन टाइप इन चैट बॉक्स यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ सेक्शन के डाउट Exercise 1, Section K. Section K, any doubt? नहीं है. Section J, तुम chat box में लिख सकते हो, तुम अनम्यूट कर सकते हो सेक्शन जे एंड सेक्शन के पहले इन दोनों सेक्शन के डाउट्स पूछ लो सेक्शन जे 5 and 3 थर्ड क्वेश्चन एंड फिफ्थ क्वेश्चन सेक्शन जे SO3 2 minus, S2O4 2 minus, S2O6 2 minus. चलो calculate कर लेते हैं. Sulfur का X, oxygen कोई exception नहीं है, minus 2. Addition of oxidation state should be equal to net charge on the ion. X आ जाएगा यहाँ पे plus 4. Sulfur X,
दो सल्फर है 2x, 4 टाइम्स ऑफ माइनस 2 इक्वल टू नेट चार्ज, तो माइनस 8 प्लस 6 प्लस 6 बाय 2 प्लस 3 हो गया, 2x 6 टाइम्स ऑफ माइनस 2 x हो गया माइनस 12 प्लस 12 माइनस 2 10 10 बाय 2 प्लस 5. Just formula addition of oxidation state should be equal to net charge on the ion. हो जाएगा साक्षी अभी ये? NH4 hold twice, SO4 is an ionic compound, will dissociate into NH4 plus and sulfate ion. अब NH4 plus में nitrogen का x, hydrogen का 4 times of plus 1 equal to net charge on the ion minus 3 आ जाएगा. तो पहले तो ionic compound को separate करो, फिर nitrogen पे calculate. Is that okay, J5? Yes, sir. Yes, sir. Sure. Section J complete. Ab aate hain section H and section I. Now you can type doubts of section H and section I. Section H and section I doubts in chat box. चलो I9 मोलार रिटी दे रखी है, मैं 2 मोलार 2 मोल ऑफ इथेनॉल इन 1 लीटर सॉल्यूशन 1000 ml सॉल्यूशन, उसमें डेंसिटी का मल्टीप्लाई किया वॉल्यूम इनटू डेंसिटी तो वेट ऑफ सॉल्यूशन आ गया. अब हमें चाहिए सॉल्वेंट का वेट टू कैलकुलेट मोलारिटी, तो मोल्स वाले 2 मोल सॉल्वेंट का वेट कितना लेंगे, सॉल्यूशन का वेट 1025 ग्राम माइनस 2 मोल्स सॉल्यूट का वेट माइनस कर दिया 46 * 2 या गया ग्राम्स, उसको केजी में कन्वर्ट किया बाय 1000. कंसंट्रेशन कन्वर्जन, इज दैट ओके महक? सेक्शन आई 7th क्वेश्चन. स्नेहा का डाउट है, व्हाट इज यूनिमोलर सॉल्यूशन? यूनि मींस वन, मोलार मींस मोलारिटी, यूनिमोलर मतलब मोलारिटी वन. क्लियर है स्नेहा? यस सर.
देखो सेवन क्वेश्चन में 20% वेट बाय वेट दे रखा है, एज्यूम करो 20 ग्राम सोडियम इन 100 ग्राम ऑफ द सॉल्यूशन, सॉल्यूशन की डेंसिटी दे रखी है, वेट अपॉन डेंसिटी क्या, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आ गया मिलीलीटर। अब हमें चाहिए मोलारिटी कैपिटल एम, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट 20/98 इसके मोल्स आ गए, अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, तो ml में लिखो और इसको 1000 से डिवाइड करो, तो इन लीटर में वॉल्यूम आ गया हो जाएगा साक्षी अभी इतना I7। जब भी एक कंसंट्रेशन कर दिया है दूसरा कैलकुलेट करना है, कुछ बेसिस ले लो, यहाँ परसेंटेज दिया था 20% दैट मींस 20 ग्राम लेट ग्राम ऑफ द सॉल्यूशन और सॉल्व कर लिया। एवरेज मोलारिटी M1V1 plus M2V2 upon V1 plus V2, M1 5 molar 2 liter plus 3 into 0 5 molar 2 liter में हमने पानी ऐड किया है 2 liter which is zero concentration of the solute, तो M1V1 M2V2 यहाँ पे molarity 0 आ जाएगी अपॉन वी वन प्लस वी। बेसिक सा फॉर्मूला है, प्योर वाटर ऐड करोगे तो मोलारिटी विल बी जीरो फॉर सॉल्यूट इन प्योर वाटर। क्लियर है इतना? सलोनी 8 क्वेश्चन किसका है, सेक्शन आई का या सेक्शन उसके पहले वाले सेक्शन एच का? सेक्शन आई। सेक्शन आई का 8 क्वेश्चन एंड 7 क्वेश्चन वो आर सिमिलर एग्जैक्टली, उसमें भी वेट बाय वेट परसेंटेज दिया था, इसमें भी दिया है डेंसिटी, उसमें भी दिए इसमें भी दिए, मोलारिटी मोलारिटी दोनों को स्प्लिट करना है, सेम वे में करना है ना तुम लोग, 7 एंड 8 बहुत सिमिलर एग्जैक्टली इसी वे में परफॉर्म। सर I10 का 2m आएगा ना, समझो I10 का 2m 5 to the 10 by 5। हाँ चलो सेक्शन एच पे आते हैं हम, सेक्शन एच का 4 H4 हो जाएगा क्या अभी? हाँ सर, मोलारिटी निकालनी जिसमें 1 मोलार आ रहा है वो आंसर पुट करना है, देन H9 एंड H10 the molarity of a sulfuric acid solution is 0.2, calculate the total weight of the solution having 1000 gram of solvent. वो पहले वाले क्वेश्चन में V2 0 आएगा ना सर? हाँ सर, वो जो आपने पहले वाले क्वेश्चन किया उसमें V0 आएगा ना फ्रैक्शन में नीचे, यहाँ पर वो 2 प्लस ये वॉल्यूम है V1 plus V2, तो वॉल्यूम तो 3 लीटर है ना पानी का, मोलारिटी 0 है, तो दिस इज मोलारिटी दिस इज वॉल्यूम, मोलारिटी 0 बट वॉल्यूम इज नॉट, ठीक है? हाँ सर। Thank you.
एच नाइन एच टेन बोर्ड पे सॉल्व की चेक करो संस्कृति एच नाइन में मोलारिटी दे रखी 0.2 मोल्स ऑफ एस्टोसोल इन 1 केजी सॉल्वेंट। क्वेश्चन पूछा है 1 केजी सॉल्वेंट का जो सॉल्यूशन का वेट है वो कितना होगा। 1 केजी तो सॉल्वेंट लिया उसमें सॉल्यूट का वेट लिख कर दिया 0.2 × 90 तो ये आ जाएगा। एच टेन में मोल फ्रैक्शन पूछा है पानी का तो मोल्स ऑफ वाटर अपॉन मोल्स ऑफ वाटर प्लस मोल्स ऑफ NaCl NaCl का मॉलिक्यूलर मास 38.5 सॉल्व करोगे 50/52 आ रहा है। क्लियर है? यस सर। चलो एनी अदर डाउट फ्रॉम सेक्शन एच एंड सेक्शन आई। Any doubt from exercise 1 up to section G? तुम्हें section और question दो mention करना है, तुमसे question mention करोगे मुझे नहीं पता लगेगा कौन सा section का। You can type in check box section and question number. Exercise 1 from anywhere. सेक्शन एफ का क्वेश्चन नंबर 2 डाउट्स आया है। क्वेश्चन नंबर 2 आया है फ्रॉम सलोनी। लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन। अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट रिएक्टेड एंड द टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस इज ऑलवेज इक्वल। इन क्वेश्चन नंबर 2 सेक्शन एफ 100 ग्राम ऑफ रिएक्टेंट इज पॉलीमराइजिंग देन द फाइनल प्रोडक्ट विल बी 100 ग्राम सो मास इज ऑलवेज कंजर्व। आंसर इज 100 ग्राम। चाहे वहां कोई भी रिएक्शन होता आंसर 100 ग्राम ही होता। क्लियर है सलोनी? ओके सर। यस सर। देन फ्रॉम संस्कृति सेक्शन ई क्वेश्चन नंबर 13 द वेट ऑफ लाइम ऑब्टेन्ड बाय हिटिंग 200 केजी 95% प्योर लाइम स्टोन। लाइम स्टोन होता है CaCO3 और लाइम होता है CaO। क्या संस्कृति इतना पता है हमें CaCO3 को लाइम स्टोन बोलते हैं और CaO को लाइम। तो 200 केजी 95% प्योरिटी यदि हमारे पास CaCO3 है मतलब एक्चुअली वी हैव 190 केजी ऑफ CaCO3। 190 केजी CaCO3 कितने केजी CaO प्रोड्यूस करेगा ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्या आप कर पाओगे? क्या मोल मेथड लगा देना 190 केजी मोल्स निकालना CaCO3 के और उसके बाद वेट निकाल लेना CaO का। ओके सर। देन साक्षी का था सेक्शन बी। सेक्शन बी भी डिस्कस नहीं हुआ क्या? बी कौन सा है साक्षी? क्या लिखा है सेक्शन बी का? 8 and 5 टोटल नंबर ऑफ एटम्स इन 196 AMU ऑफ H2SO4 आर। चलो AMU बोला है मतलब ये मॉलिक्यूलर मास को AMU में एक्सप्रेस कर रहे हैं। मॉलिक्यूल्स को डिनोट करेंगे मोल्स को डिनोट नहीं करेंगे। B8 इसका एटॉमिक मॉलिक्यूलर मास होगा H2SO4 का 98 AMU मींस 1 मॉलिक्यूल। हमें पूछा है 196 AMU में कितने मॉलिक्यूल होंगे आंसर क्या हो जाएगा? जीरो के संस्कृति। आवाज नहीं आई संस्कृति क्या बोलना चाह रही है? यदि क्लियर है तो चैट बॉक्स में यस लिख दो।
fifth question, number of molecules, weight upon molar weight, number of moles into Avogadro's number. हमें fifth question में सभी का weight 1 gram दे रखा है NaCl में, जिसका molar mass ज़्यादा उसके molecules कम. If molecule mass is less, then number of molecule will be more. सबसे ज़्यादा molecule किस case में होंगे? जिसका molecular mass सबसे कम होगा, वो answer हो जाएगा. Answer is 2, H2O. उसका molecular mass सबसे कम है, inverse relation. Clear है B5. Then E2 from Srinivas. Al plus O2 giving Al2O3 reaction को balance करोगे 2, 3, 4. 1.5 moles of oxygen combined with aluminium. तो इसका weight बताना है. Mole method लगा तो balance करके weight of aluminium upon molecular mass by coefficient, moles of oxygen by coefficient. Is that okay, Srinivas? Yes, sir. इसके बाद B6 है सलोनी का. हम सेक्शन बी पे आ गए अभी वापस से. B6 टोटल नंबर ऑफ ग्राम मॉलिक्यूल. ग्राम मॉलिक्यूल्स मींस नंबर ऑफ मोल्स. SO2Cl2 के 3.5 ग्राम में कितने मोल्स होंगे? तो सॉरी 13.5 डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर मास. और SO2Cl2 का मॉलिक्यूलर मास होगा 64 + 71, 135 ही होगा. आंसर इसका आएगा 0.1 मोल हो जाएगा. सलोनी B6 वेट बाय मोलार वेट. ग्राम मॉलिक्यूल मींस मोल्स. हाँ सर हो जाएगा. अभी C3 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन 1.8 ml ऑफ H2. देखो सबसे पहले तो हमें पानी की डेंसिटी पता होनी चाहिए. वाटर की डेंसिटी 1 gram per ml, मतलब 1.8 ml 1.8 ग्राम आ गए. अब 1.8 ग्राम में हमें मोल्स निकालने हैं H2O के, तो नंबर ऑफ मोल्स विल बी 1.8 अपॉन मॉलिक्यूलर मास 18, ये आ गए 0.1 मोल. नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालोगे H2 के 0.1 into Na. क्लियर? हमें चाहिए सी क्वेश्चन में, थर्ड क्वेश्चन में, सी3 में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं. एक H2O में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? 2 हाइड्रोजन के, 8 ऑक्सीजन के, टोटल 10 इलेक्ट्रॉन्स होंगे. 18. कितने H2O में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? 0.1 Na into 10. आंसर इज Avogadro's number. क्लियर है साक्षी? यस सर. चले हम एक्सरसाइज 2 पर. अब एक्सरसाइज 2 में कहां तक होमवर्क दिया गया था? क्या पेंडिंग है डिस्कशन का? कंप्लीट है सर. एक्सरसाइज 2 कंप्लीट. कंप्लीट कहां तक डिस्कस हो चुका है पहले? सर नहीं हुआ है डिस्कस अभी तक. कुछ भी क्वेश्चन नंबर 17 तक हो गया है सर. यस सर. 17 तक हो गया है. हां हां यस सर. हां क्योंकि ऐसा तो नहीं कि अब तक इतना टाइम हुआ एक भी क्वेश्चन डिस्कस नहीं हुआ होगा. तो 17 तक डिस्कस हो गया है. मैं 18 ऑनवर्ड करता हूं. यू कैन टाइप doubts of exercise 2 part 1 in chat box. Question number 18 onwards. Jo bhi doubts hain jaldi se chat box mein likho. Jis order mein mujhe chat box mein aayi usi order mein main karunga na solve. Jisne pehle type kiya uska pehle ho jayega. Question number 48.
exercise 2, question number 48. 1 mole N2H4 loses 10 moles of electron and form compound Y. What is the oxidation state of nitrogen in compound Y? चलो नाइट्रोजन किसी ऑक्सीडेशन स्टेट में आया होगा, यहां पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है -2। क्या मुझे ये बताओ, मैं N2H4 का एक मोल टोटल इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है 10, तो दो नाइट्रोजन 10 इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ, इज दैट ओके? मैं कैन यू हियर मी? रिस्पॉन्ड करो जल्दी, कुछ सुनाई दे रहा है नहीं दे रहा है? सर आपकी आवाज नहीं आ रही, कभी आ रही है? हाँ, तो अब तुम्हें रिस्पॉन्ड करना है, मैं जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। N2H4 के एक मोल ने 10 इलेक्ट्रॉन लूज किए, मतलब कितने नाइट्रोजन ने 10 इलेक्ट्रॉन लूज किए? -2। तो एक नाइट्रोजन ने कितने इलेक्ट्रॉन लूज किए? म्यूट करो, फोन अनम्यूट है। -2 से -1 एक इलेक्ट्रॉन, -1 से 0 सेकंड इलेक्ट्रॉन, 0 से +1 थर्ड इलेक्ट्रॉन, +1 से +2 फोर्थ, +3 1 2 3 4 5 इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, तो नाइट्रोजन +3 में चला गया। ठीक है, 48 के बाद था क्वेश्चन नंबर 20 फ्रॉम पूजा। हमारे पास 8 ग्राम ये बचा, कितना 32 ग्राम बच गया 64 में से। दिस वेट अपॉन एटॉमिक मास 2, 8 बाय 1 8, 32 बाय 16 2 आ रहा है। नाउ डिवाइड ऑल दिस नंबर बाय स्मॉलेस्ट ऑफ देम, ये आ रहा है 1 4 1, C1H4O1 एम्पिरिकल फॉर्म। स्टेप बाय स्टेप करते जाना है, हो जाएगा पूजा भी ये? यस सर। वेट को एटॉमिक मास डिवाइड किया, देन डिवाइड स्मॉल बाय द स्मॉलेस्ट ऑफ देम, वो नंबर आ गया। क्वेश्चन नंबर 20 के बाद था 25 फ्रॉम स्नेहा। चलो C5H12O plus O2 giving this and this, कार्बन को बैलेंस किया 5CO2, 12 हाइड्रोजन 6H2O। अब ऑक्सीजन को बैलेंस कर लेते हैं, 5 2 10, 10 plus 6 16 है यहाँ पर, और यहाँ पे तो 1 ही है, यहाँ पर 15 by 2 कर दो, 1 plus 15 by 2 into 2 that is 15 plus 1 16 बैलेंस हो गया। एक मोल से कितने मोल्स ऑक्सीजन के रिएक्ट कर रहे हैं नया 25th में? 15 by 2, आंसर वही पूछा है हमसे। ठीक है, यस सर। ट्वेंटी फिफ्थ के बाद था क्वेश्चन नंबर 18 फ्रॉम दिशा। अ कंपाउंड एक्स एंड वाई हैज इक्वल मास, if their atomic weight are 30 and 20, molecular formula, option se bhi ja sakte ho, nahi to equal mass de rakhe na, dono ka weight equal equal de rakha hai, x and y, iska bhi w le lo, iska bhi w le lo, weight upon atomic mass 30, weight upon atomic mass 20, clear? ab isme chota definitely weight by 30 hai, now divide all of them by w by 30, तो ये 1 आ जाएगा, इसको w by 30 से divide करोगे तो 1.5 आ जाएगा,
डब्ल्यू कैंसल, 30 ऊपर गया, 30/21.5 होल नंबर में मल्टीप्लाई कर दो 2 and 3 x2 y3 इज दैट ओके इंपेरिकल फॉर्म. देन क्वेश्चन नंबर 18 के बाद था 23 फ्रॉम सलोनी. Twenty-third, on heating, the percentage loss is given 44.1%. That should be the weight of H2O. Weight of H2O upon total weight into 100 is percentage. H2O lose hoga heat karne par. कितना H2O दे रखा है? NH2O. एक H2O का weight 18. 18 into N total weight of H2O upon weight of H2O plus weight of Na2SO4. So N के लिए solve कर लेना cross multiply. 24th पे sulfur पे POC. एसेट से सल्फर कन्वर्ट हो रहा है SO3. मोल्स ऑफ एसेट इनटू 8. 8 सल्फर एटम पर मॉलिक्यूल, 1 सल्फर एटम पर मॉलिक्यूल. इसका मोल दे रखा है 1, इसका वेट निकालना है. हो जाएगा 23 एंड 24 अभी. हां संस्कृति. देन 24 के बाद है क्वेश्चन नंबर 30. Question number 30. AG
दे रखा है हमें 21 पॉइंट एग्जाम, कुछ इंप्योरिटी है, कुछ प्योर सिल्वर है। अज्यूम करो एक ग्राम सिल्वर था, उसने पहले एजियन ऑफिसर एक किया, फिर प्रेसिपिटेट हुआ, फाइनली द होल एज इज कन्वर्टिंग इनटू एजीसीए। पीओएसी लगा दो एजी पर, मोल्स वेट अपॉन मोलर वेट इनटू 1, मोल्स वेट अपॉन मोलर वेट इनटू 1, दोनों में 1 1 एजी है। एक्स के लिए सॉल्व किया, इतना आया, टोटल वेट दे रखा था हमें 21.6, दिस अपॉन 21.6 इनटू 100 परसेंटेज प्योरिटी ऑफ सिल्वर। इज दैट ओके संस्कृति? Yes, sir. Then इसने question number 29, CH18 plus O2 giving this balance reaction, combustion reaction. पहले कार्बन को बैलेंस किया, फिर हाइड्रोजन को, फिर 8 to 16 plus 9, 25 ऑक्सीजन, 25/2 into 2. इसका वॉल्यूम दे रखा है 1.425 liter. तो उसको मिलीलीटर में कन्वर्ट किया, डेंसिटी दे रखी है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी वेट आ गया ग्राम में। अब मोल मेथड लगा दो, वेट बाय मोलर वेट बाय कोफिशिएंट, वेट अपॉन मोलर वेट बाय कोफिशिएंट। क्वेश्चन नंबर 29 में हमें ये पता लग जाएगा ऑक्सीजन का कितना अमाउंट रिक्वायर्ड है, लीटर में दे रखा है, मोल में भी दे रखा है, जिस लीटर पहले मोल्स निकाल लेना, और यदि मोल्स मिस करता है तो ठीक है, नहीं तो फिर 22.4 का मल्टीप्लाई करके वॉल्यूम चेक हो जाएगा। इसमें 29 था? यस सर, क्लियर। चलो पीओएसी लगा दो क्वेश्चन नंबर 28 में, द होल ऑक्सीजन इज कन्वर्टिंग फ्रॉम KClO3 टू Al2O3, यहां से यहां पे कन्वर्जन हो रहा है, पीओएसी ऑन ऑक्सीजन। 1 mole दे रखा है इसका, मोल्स ऑफ KClO3 इंटू 3, मोल्स ऑफ Al2O3, how many moles of this, moles of Al2O3 into 3, isme bhi 3 oxygen hai, answer aa gaya 1 directly 28 ka, clear hai 28 question Sakshi? yes sir. Then 41, question number 41, क्वेश्चन नंबर 41, मोलालिटी ऑफ एक्स एंड वाई टू सॉल्यूशन आते हैं, इसका वेट दे रखा है एक्स का, वेट ऑफ सॉल्वेंट गिवन, वेट ऑफ वाई इज गिवन, वेट ऑफ सॉल्वेंट इज गिवन। मोलालिटी मोल्स वेट बाय मोलर वेट अपॉन वेट ऑफ सॉल्वेंट इन केजी, दोनों को इक्वेट किया। क्वेश्चन में पूछा गया है मोलर वेट ऑफ एक्स अपॉन मोलर वेट ऑफ वाई, सिंपल जस्ट अरेंजमेंट कर दो m1/n 20/0.05 × 0.07 / 50 हो जाएगा। 41st क्वेश्चन अभी, सलोनी? हाँ सर।
What volume of 0.1 molar H2SO4 must be added to 50 ml? This many molar to make a solution? Which अच्छा question है. 47. This is the balanced reaction between NaOH and H2SO4. इसका assume करो 0.1 molar था, तुमने V volume इसका add किया. To be added in 50 ml, 0.1 molar in a solution. To make a solution, which the molarity of H2SO4 is this? इसका volume है 50 ml, molarity है 0.1. Number of moles, volume into molarity, volume into molarity. Finally, हमारे पास solution में H2SO4 मैंने opposite लिख दिया. H2SO4 का ये आएगा, NaOH का ये आएगा. 50 into 0.1. 0.1 into VML. Milliliter में चल रहे हैं, millimoles. Volume into molarity. Volume को milliliter में लोगे, millimoles में आ जाएगा. कितने millimoles? कितने millimoles? Finally, H2SO4 बचना चाहिए. कितना बचना चाहिए? उसकी final molarity दे रखी है H2SO4 की 0.05. Final molarity, that is final H2SO4 upon final volume. उसका 50 ml और उसका VML. तो 50 plus VML दोनों का volume. Yeah? तो H2SO4 हमारे पास बचेगा this into this. अच्छा, ये कितना है? 5 है. 2 can react with 1. 5 can react with 2.5. तो 0.1 V में से 2.5 millimoles react कर जाएंगे, बचेंगे 0.1 V minus 2.5. तो इसके numerator में ले लो 0.05 into 50 plus V. numerator में आ जाएगा number of millimoles 0.1 V minus 2.5. V के लिए सॉल्व कर लेना, आंसर ML में आ जाएगा. अच्छा क्वेश्चन था, समझ में आया. 47. हमें रिएक्शन लिखना है, बैलेंस करना है. ये बच रहा है तो लिमिटिंग रिएक्शन पूरा रिएक्ट करेगा. 5 के लिए विद 2.5 टू इज टू 1. इतना इनिशियल 2.5 रिएक्ट किया, बचा कितना? 0.1 V minus 2.5 millimoles of H2SO4. क्लियर? 50 plus V को मल्टीप्लाई करो. बैलेंस करना है, इन दोनों का कोफिशिएंट का रेशियो पूछा है. रेशो पूछा है, रेशो आ गया 10:2, 5:1. सेकंड ऑप्शन 51 का. संस्कृति समझ में आया? 51 जस्ट बैलेंस करना है ये. यस सर. Then question number 22. दो क्वेश्चन बचे हुए हैं अभी.
Question number 22, minimum molecular mass. Weight of selenium upon molecular mass into 100% दे रखा है selenium का. Minimum के लिए एक selenium atom ले लो, उसका molecular mass दे रखा 78.4. हो जाएगा 22 question, दिशा? Yes sir. Minimum molecular mass के जैसे question किए तीन से चार similarly question है. 34th question, दिशा तुम्हारा ही doubt था. रिएक्शन को बैलेंस लिखा, इनिशियली दे रखा है 10 मोल्स ऑफ SO2, 15 मोल्स ऑफ O2, प्रोडक्ट नहीं दे रखा है. फाइनली रिएक्शन में 8 मोल्स SO3 बन रहा है, ये बताओ 8 मोल्स SO3 बन रहा है, O2 कितना रिएक्ट किया होगा? 2:1:2, 8:4:8, इसके 10 में से 8 रिएक्ट कर गए, बचे 2, इसके 4 रिएक्ट करें, बचे 11, ये पूछा है हमसे 2 in 11. क्लियर है इतना दिशा? यस सर. अंकित, अथर्व, यश, काजल, हर्षल, कृष्णा, कुमुद, तुम्हारे तरफ से कोई भी डाउट नहीं है? मानसी, प्रथमेश, राज, शुभम, दोनों, तुम्हें कोई डाउट नहीं था किसी को भी? चलो एक्सरसाइज 2 कंप्लीट हुआ, एक्सरसाइज 3 पे चलें. किया एक्सरसाइज 3 पार्ट 1 या नहीं किया अब तक? किया है सर. एक्सरसाइज से पार्ट 1 तक डिस्कस कर लेते हैं हम, फिर एक्सरसाइज से पार्ट 2 एंड पार्ट 3. इस वीक में तुम्हारा डीसी क्लास होगा, उसमें डिस्कस कर लेना, नहीं होगा तो फिर मैं नेक्स्ट टाइम करा दूंगा. नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे आइडियल गैसेस. Exercise 3, Part 1, Doubts. Please type your doubts of Exercise 3, Part 1.
एक्सरसाइज 3 पार्ट 1 क्वेश्चन नंबर 3 8 10 11 आंसर इज 200 और क्वेश्चन नंबर 3 200 वाले आइसोटोप का 90% दे रखा है और पूछा है किससे क्लोज आएगा. डेफिनेटली जिसका 90% है जिसका इतना ज्यादा परसेंटेज उससे क्लोज आ जाएगा. इट शुड बी क्लोज टू 90. इज दैट ओके? क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करोगे तब भी उससे आंसर आ जाएगा. यस सर. क्वेश्चन नंबर 3 के बाद था क्वेश्चन नंबर 8. व्हाट इज द OH माइनस आयन कंसंट्रेशन इन द final solution prepared by mixing this many molar HCl and BH multiplied. चलो HCl से आएगा H plus, OH BH multiplied से आएगा OH minus. They can react to form H2. So 20 ml 0.05 molar HCl, 20 into 0.05 number of millimoles निकाल लो, volume into molarity किया है, तो 25 जो 101 millimole आ गया. BaOH multiplied का देखा 30 into 0.1 30 into 2 6 millimole. नहीं. जब भी हम ऐसा लिखते हैं ना, दिस रिप्रेजेंट मोलारिटी ऑफ OH माइनस, इसको ब्रैकेट के अंदर किसी को लिखा है, हमसे मोलारिटी पूछा है OH माइनस का, फाइनल मोल्स ऑफ OH माइनस अपॉन टोटल वॉल्यूम. इतना वॉल्यूम है हमारे पास 20 ml और 30 ml, 20 ml इसका, 30 ml इसका, 50 ml मोल मिलीमोल्स अपॉन मिलीलीटर, मोलारिटी आ गया 0.1. Is that okay? Question. Yes, sir. Yes, इलेवेंथ नहीं होगा, वो गैसेस स्ट्रक्चर के बाद ही होगा. 11 क्वेश्चन तो भी 10 क्वेश्चन. Na2CO3 का 25.3 ग्राम दे रखा है, मोल्स कैलकुलेट करो, वेट बाय मोलर वेट, नंबर ऑफ मोल्स आ गए Na2CO3 के. कैन वी राइट मोल्स ऑफ Na प्लस इज मोल्स ऑफ Na2CO3 इंटू 2, इसके डबल हो जाएंगे. एक सोडियम कार्बोनेट में दो सोडियम आयन है, तो Na2 कर दिया, मोल्स ऑफ दिस इंटू 2, दिस विल बी द मोल्स ऑफ Na प्लस,
अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इज गिवन इन लीटर 250 ml 0.25 लीटर मोल्स बाय वॉल्यूम कंसंट्रेशन मोलारिटी. इसका कंसंट्रेशन जितने सोडियम कार्बोनेट है उतना ही कार्बोनेट आयन होगा. तो मोल्स ऑफ कार्बोनेट आयन विल बी मोल्स ऑफ Na2CO3 इनटू 1. इसमें 1 और उसमें 2 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इतना सा डिफरेंस है वॉल्यूम से. समझ में आया 10th क्वेश्चन? यस सर. यस सर. चलो ठीक है. एक्सरसाइज 3 जो बचा हुआ पेंडिंग है प्लस इसके जितने भी डीपीपी हैं वो कर लेना. तुम्हारा डीसी क्लास कब है इस वीक में? सर वेडनेसडे को है. और सर डाउट ही लेंगे या कुछ और लेंगे? डाउट ही लेने वाले और बाकी डाउट. ठीक है तो उसमें एक्सरसाइज 3 और इसके जितने डीपीपी पेंडिंग हैं जितने मोल कांसेप्ट के वो डिस्कस कर लेना तुम. ठीक है हो गए तो अच्छी बात है. यदि बाई चांस नहीं हो तो फिर मैं क्लास में ले लूंगा और अटेंडेंस ले रहा हूँ मैं 2 मिनट. उसके बाद फिर छोड़ने वाला हूँ. आज मैं नेक्स्ट लेक्चर से नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे. अमृतेश अमृता प्रेजेंट सर. टुडे इज 8 दिसंबर. अंकित प्रेजेंट सर. अथर दर्शिता दिशा प्रेजेंट सर. ज्ञानेश्वरी हर्षल काजल कृष्णा प्रेजेंट सर. प्रेजेंट सर. महक प्रेजेंट सर. प्रेजेंट सर. मानसी परदेसी मानसी मनोज प्रेजेंट. प्रेजेंट सर. निकिता निकुंज पूजा प्रथमेश प्रतीक्षा प्रेजेंट सर. प्रेजेंट सर. प्रेजेंट सर. राज अहिरे राज इज नॉट प्रेजेंट टुडे. देन ऋषिका ऋषिका पांडे इज ऑल्सो एब्सेंट. साक्षी सलोनी संस्कृति श्रीनिवास शुभम कवि शुभम सिंह स्नेहा प्रेजेंट सर. प्रेजेंट सर. हु इज दिस स्नेहल महाजन? स्नेहल महाजन कौन है? प्रेजेंट सर. स्नेहल महाजन मेरी अटेंडेंस लिस्ट में तो कोई नाम ही नहीं है. न्यू एडमिशन किया है. ओके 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 ठीक है. तो मुझे कॉल करो स्नेहल ना एक बार आज अभी लेक्चर के बाद तो मैं तुम्हें थोड़ा गाइड कर दूंगा कि क्या करना है तुम्हें. तन्मय यश यश इज अब्सेंट. ओके ठीक है चलो. आई एम एंडिंग द सेशन.